छत्तीसगढ़ की धमतरी पुलिस के द्वारा तैयार किया गया अंजोर रथ के माध्यम से रोज अलग अलग गांवों में चौपाल लगाकर ग्रामीणों को जागरूक किया जा रहा है। पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में नगर पंचायत आमदी में अंजोर रथ के 7वें दिन ग्रामीणों के बीच में अर्जुनी पुलिस द्वारा चौपाल लगाकर लोगों को जागरूक किया गया। पुलिस अधीक्षक ने कहा कि आप सभी लोगों को पुलिस का सहयोग करना चाहिए, अपराध तथा अपराधियों के प्रति सजग रहना चाहिए। किसी भी घटना की सूचना तुरंत पुलिस को दें। आप लोगों के द्वारा दी गई जानकारी को गोपनीय रखी जाएगी। वहीं मोबाइल ऑनलाइन से होने वाली धोखाधड़ी से सावधान रहने को कहा। साइबर क्राइम चीट फंड कंपनी के झांसे में न आने के संबंध में बताया गया। इसके माध्यम से लोगों की समस्या और शिकायत का भी निराकरण किया गया। प्रोजेक्टर के माध्यम से जागरूकता लाने के लिए लघु फिल्म भी दिखाया गया। ग्रामीणों के द्वारा इस कार्यक्रम की सराहना की जा रही है। जिला पुलिस धमतरी द्वारा महत्वपूर्ण जानकारी लोगों को प्राप्त हो रही है। बच्चे भी इस कार्यक्रम में काफी खुश नजर आ रहे हैं। सर, वो जो आमदी के कार्यक्रम हुआ उसके बारे में बताएंगे। आज आमदी में अंजोर रथ के माध्यम से जागरूकता अभियान का कार्यक्रम हुआ है। जिला पुलिस अधीक्षक श्री बालाजी राव सर के मार्गदर्शन में कार्यक्रम हुआ है। अंजोर रथ में विभिन्न विषयों पे यातायात, महिलाओं एवं बच्चों की सुरक्षा एवं नशे से दूर रहने की सलाह दी गई और धमतरी पुलिस का यह कार्यक्रम अभी पूरे ज़िले में लगातार जारी रहेगा और इसमें विविध प्रकार के जो धोखाधड़ी होते हैं, चिट फंड से संबंधित या अन्य जो भी नौकरी लगाने के नाम पर धोखाधड़ी करते हैं, सबके प्रति लोगों को जागरूक किया गया। ये कार्यक्रम बहुत ही अच्छा कार्यक्रम था और लोगों से हम अपील करते हैं कि इस तरह से धोखाधड़ी से बचें। ये कार्यक्रम सर अभी लगातार चलाए जाएंगे सर? अभी ये कार्यक्रम लगातार चलाए जाएंगे। जैसा कि आपको विदित है कि 7 जून को अंगार मोती से ये कार्यक्रम शुरू हुआ था। माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने हरी झंडी दिखाकर इसको रवाना किया था और ये पूरे जिले में लगातार अभी जारी है। दस्तक टीवी के लिए धमतरी से कुंदन साहू की रिपोर्ट।